अगर तुम किसी अच्छी जगह खाना खाकर उसका स्टेटस नहीं लगाते, अगर किसी अच्छे ब्रांड का मोबाइल पास होने के बावजूद उसको शो ऑफ करने वाली हरकतें नहीं करते, किसी इंसान को उसके अच्छे कपड़ों की बजाय उसके किरदार से पहचानते हो, बिला वजह तैयार होकर नहीं रहते, किसी भी फजूल फैशन को फॉलो नहीं करते और अपनी नज़रें नीची रखते हो, तो सुनो, तुम जो भी हो, जहाँ भी हो, हम दोस्त हैं।